So we discussed about the anomalous behavior of lithium, why the lithium it behaves in an anomalous way. Being the first member of this group, why it behaves in an anomalous way, okay? So the reasons are clear so far. What we have discussed about is its small size. Size chota hai, theek hai? High positive field hai, more positive charge. It is having high values of ionization energies. Ionization energy ki value zyada ho jati hai. Aap easily electron ko excite nahi karwa sakte. Theek hai? Then was in this case the d electrons are absent. So ye complex formations mein bhi nahi ja sakta, jaise jo baki aapke members hain wo complex form mein jaate hain. Next is strong intermetallic bonds. So inke jo bonds bante hain kyunki size chota hai kernels ka, right? So here it is forming the strong intermetallic bond. So these are all the reasons why the lithium it behaves in an anomalous way. साइज छोटा है, पॉजिटिव फील्ड ज्यादा है, मोर पोलराइजेशन करता है, ठीक है? तो इसका आयनी करेक्टर जो है वो कोवलेंट में चेंज हो जाता है, आयनाइजेशन एनर्जीज की वैल्यूज भी जो है वो ज्यादा है, ओके? देन इन दिस केस इट डोंट इन्वॉल्व इन द कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ द डी इलेक्ट्रॉन्स और डी ऑर्बिटल्स एंड द साइज ऑफ द कर्नल इज स्मॉल, क्योंकि साइज छोटा है, स्मॉल साइज है, तो साइज ऑफ द कर्नल इज स्मॉल ड्यू टू विच इट इज फॉर्मिंग अ स्ट्रॉन्ग इंटर मेटालिक बॉन्ड्स. Right? Other points of anomalies you can include here कि जो lithium है वो hard है, but बाकी जो आपके metals हैं, जैसे आप sodium कहते हो, sodium and potassium they are very very soft, where the sodium it can be easily cut with knife, okay? The next members they can be easily affected by air and water. जैसे आप पढ़ते हो कि हम sodium और potassium को kerosene में store रखते हैं, why? Because their reaction with water and with the oxygen is very very exothermic, vigorous reaction होती है, but lithium जो है वो जल्दी react नहीं करता है, it don't react readily with air and water, right? तो ये इसका next anomaly में आप count कर सकते हो. And the second thing is that with water, अगेन वॉट आई टोल्ड यू कि विद वॉटर जो आपका लिथियम है वो बहुत बहुत स्लोली रिएक्ट करता है एट रूम टेम्परेचर, जबकि आपके बाकी जो हैं सोडियम पोटेशियम दे कैन विग्रसली रिएक्ट विद कोल्ड वॉटर, स्लोली रिएक्ट विद वॉटर इफ वी आर कंसर्न विद द रूम टेम्परेचर वैल्यूज, राइट? अदर पॉइंट ऑफ डिफरेंसेज that the lithium hydroxide jo aapka LiOH banta hai that is a weak base, whereas the base of other jaise aap sodium hydroxide banate ho, potassium hydroxide banate ho, you know they are the strong base. To lithium ke jo bases hain wo weak kyun hai fir, okay? And these bases they are also less soluble in water, pani mein bhi inki solubility jo hai wo kam hai. So this is also the anomalous behavior of lithium here, that the hydroxides of the other metals like sodium, potassium, inke jo hydroxides hote hain wo strong hain, they are the strong bases, but for the lithium they are the weaker one, okay? And the another anomaly is this, that these lithium hydroxides on decomposition they give the lithium oxide, that is not possible for the other members. तो जो आपके बाकी मेटल्स हैं वो लिथियम ऑक्साइड नहीं बनाते हैं, बट यहाँ पर जो लिथियम है जब आप उसकी डीकम्पोजिशन कर रहे हो, लिथियम हाइड्रोक्साइड को हीट कर रहे हो, दैट इज गिविंग यू लिथियम ऑक्साइड. सिमिलरली इफ यू आर गोइंग टू हीट लिथियम कार्बोनेट, तो यहाँ पर भी आपके पास लिथियम का ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो साथ में इवॉल्व होती है, दैट इज नॉट देयर फॉर द अदर मेंबर्स ऑफ दिस फैमिली, ठीक है? जो बाकी मेंबर्स जो हैं वो नहीं पॉसिबल हैं.
Lithium ki reaction with nitrogen is very, very rapid. That is not in the case of the other members. So lithium jo hai wo nitride banata hai with the nitrogen. But the other members, they don't form any of the compounds with the nitrogen. Okay? हाँ जी ठीक है बेटा, यहां तक किसी को कोई डाउट? सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द ऑक्साइड नेचर, तो हम पढ़ के आए हैं कि लिथियम जो है वो नॉर्मल ऑक्साइड बनाता है, ठीक है, जो सोडियम है दैट फॉर्म्स परऑक्साइड एंड पोटेशियम, और जो बाकी मेंबर्स रह गए हैं दे फॉर्म सुपर ऑक्साइड, तो लिथियम नॉर्मल ऑक्साइड क्यों बनाता है फिर, राइट? लिथियम की रिएक्शन जो है वो पॉसिबल है विद द ब्रोमीन इन ऑर्डर टू गिव लिथियम ब्रोमाइड, दैट इज एक्चुअली वेरी वेरी वायलेंट फॉर दी अदर. तो लिथियम जो है वो ब्रोमीन के साथ रिएक्ट कर जाता है इजिली इन ऑर्डर टू गिव लिथियम ब्रोमाइड, बट दिस रिएक्शन इज वेरी वेरी विग्रस एंड वेरी वेरी वायलेंट विद दी अदर मेटल्स. ओके, तो इन सब से हमें क्या पता चलता है कि जो लिथियम है डैट बिहेव्स इन अ वेरी वेरी डिफरेंट वे फ्रॉम दी अदर मेंबर्स ऑफ दिस फैमिली, दिस ग्रुप, राइट? Now, when we will be doing the anomalous behavior of the next member also, जैसे हम beryllium का करेंगे, ठीक है? तो beryllium भी जो है वो anomalously behave कर रहा है. But why they are actually behaving anomalously? क्यों ऐसा behave करते हैं? So this we will see with the help of diagonal relationship. This we have studied. तो डायगनल रिलेशनशिप में हमने क्या देखा कि जो लिथियम है वो डायगनली रिप्रेजेंट कर रहा है विद द मैग्नीशियम ऑफ द सेकंड ग्रुप. तो ये जो फर्स्ट ग्रुप का मेंबर है दैट इज एक्चुअली शोइंग द प्रॉपर्टीज सिमिलर टू द मैग्नीशियम, ओके, एंड दिस इज नोन एज डायगनल रिलेशनशिप. तो ये हम नेक्स्ट में लास्ट में पढ़ेंगे. Where the beryllium, it will also be showing diagonal relationship with the aluminium. तो ये anomalously behave क्यों करते हैं? क्योंकि ये diagonally एक दूसरे को क्या कर रहे हैं? Represent कर रहे हैं. Okay? So this is all about the group 1 family members. Now we will be moving to the group 2 members. Okay, so these are the group 2 members, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and radium. Okay, right? So after the group 1 elements, these are the group 2 elements where they will be having again the electronic configuration. Here we will be representing the noble gas configuration and they will be having 2 electrons in their valence shell always. ठीक है, तो हमेशा जो है वो आपके कितने होंगे? 2 इलेक्ट्रॉन्स दे विल बी प्रेजेंट इन दी वैलेंस शेल. सो अबाउट देयर एटॉमिक नंबर, दिस इज 4, दिस इज 12, तो ये 20 है. 20 में आपने 18 ऐड करना है, यू विल बी गेटिंग 38. देन 18 ऐड करोगे, यू विल बी गेटिंग द 56, एंड देन आप इसमें 32 ऐड करोगे, ठीक है? सो व्हेन वी आर गोइंग टू ऐड 32, सो वी विल बी गेटिंग 88. So this is how we can write down the electronic, the atomic number. And coming to the next is their electronic configuration. So it will be 1s2, 2s2, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. ठीक है? तो in the similar way, हम यहाँ पर क्या represent करेंगे? The noble gases. देखो, पहला helium को represent करता है. Then is neon. आर्गन, क्रिप्टन, ज़ीनॉन एंड रेडियम. सो दिस इज द जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ दीज एलिमेंट्स, राइट? वेयर इन द वैलेंस शेल दे आर हैविंग द 2 इलेक्ट्रॉन्स. नाउ
इफ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद देयर फिजिकल प्रॉपर्टीज, तो कई बार हम कंपैरिजन में भी चलेंगे, ठीक है, इनके बीच में भी कंपैरिजन होगा एंड वी विल बी कंपेयरिंग द ग्रुप वन एलिमेंट्स ऑल्सो विद द ग्रुप टू एलिमेंट्स. तो यहाँ पर दो चीजों में कंपेरेटिव जो है वो हम स्टडी करेंगे. ओके, फर्स्टली वी विल बी स्टडिंग अबाउट द एटॉमिक रेडियाई. व्हाट इज द ट्रेंड फॉर द एटॉमिक रेडियाई? नाउ सिंस दे आर प्रेजेंट ऑन द एक्सट्रीम पोजीशंस, ठीक है, तो मैंने आपको बताया हुआ है कि ये पीरियोडिक टेबल की एक्सट्रीम पोजीशंस पे होते हैं. ओके, so that's why they are having the large radii. Atomic radius zyada hai inke case mein. Now if I compare group 1 and group 2, to jaise jaise aap along the period move kar rahe ho, this is the group 1 element, these are the group 2 elements, that means we are moving along the period, and you know along the period the nuclear charge it increases. Okay, so वैसे तो इनका भी एटॉमिक रेडियस ज्यादा है. ओके, बट इफ आई कंपेयर इट विद द ग्रुप वन एलिमेंट, तो अगर मैं उनको ग्रुप वन एलिमेंट के साथ कंपेयर करती हूँ, तो मुझे पता है ग्रुप टू एलिमेंट तक जाते जाते जो अलोंग द पीरियड है जो न्यूक्लियर चार्ज है वो बढ़ रहा है. ओके, सो डैट्स वाई दे आर हैविंग द एटॉमिक रेडियस लेस देन द ग्रुप वन एलिमेंट्स. तो जो आपके ग्रुप वन एलिमेंट्स है उनसे इनका एटॉमिक रेडियस कम होगा, बट येस फ्रॉम द अदर मेंबर्स, ठीक है, जब आप पी ब्लॉक की तरफ जाओगे तो उनसे इनका जो एटॉमिक रेडियाई है वो ज्यादा होगा. इज दिस क्लियर? ओके, तो एस ब्लॉक वाले एलिमेंट्स हैं, इनका जो एटॉमिक रेडियाई है दैट इज मोर देन द पी ब्लॉक एलिमेंट एंड द डी ब्लॉक एलिमेंट. यहां तक क्लियर हुआ बेटा? नेक्स्ट कमिंग टू द आयनिक रेडियाई. अगर मैं आयनिक रेडियाई की बात करूं, so for the ionic radii you know that ये जो ionic radii होता है वो neutral atom से कम है, क्योंकि ये cations बना रहे हैं. since they are forming the cations, so their ionic radii it will be less than the neutral atom. but as we move down the group, जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे जो साइज है वो इंक्रीज होता जाएगा. सो विद द इंक्रीज इन द साइज देयर आयनिक रेडियाई दे विल आल्सो इंक्रीज. ओके, तो जैसे जैसे आप नीचे जाओगे डाउन द ग्रुप फ्रॉम बेरिलियम टू बेरियम, ओके, दिस आयनिक रेडियाई विल इंक्रीज. बिकॉज द एटॉमिक रेडियाई The ionic radii is dependent on the size. So नीचे जाते जाते size भी जो है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि नए electrons आएंगे, new shells they will be added up. Okay? Clear बेटा? यहां तक clear है? तो same properties है अभी तक हम जो पढ़ रहे हैं. Next is the ionization enthalpy. Next is the ionization enthalpy. Ionization enthalpy, you know, it is the energy required to remove one loosely bound electron from the isolated gaseous atom. ठीक है, तो हमने क्या करना है, हमने एक इलेक्ट्रॉन जो है वो बाहर निकालना है, right? And you can see that the ionization enthalpies they will be decreasing down the group, क्योंकि नीचे आते आते साइज ज्यादा हो जाएगा. ओके, तो जो आयनाइजेशन एंथैल्पीज की वैल्यूज है जब आप नीचे जाओगे दे विल बी डिक्रीजिंग. बट देयर इज वन एनोमलस behavior for the barium and for the radium. As expected, ठीक है, वैसे हम क्या कह रहे हैं कि जो रेडियम है उसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी की वैल्यू जो है वो कम होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि बेरियम के बाद रेडियम आ रहा है. द आयनाइजेशन एनर्जी वैल्यूज अकॉर्डिंग टू वॉट वी हैव स्टडीड, तो आयनाइजेशन एनर्जी जो है वो रेडियम की कम होनी चाहिए थी एज कंपेयर टू बेरियम. बट एक्चुअली द ट्रेंड इज रिवर्स. द ट्रेंड इज रिवर्स हेयर फॉर द बेरियम, जहां पर आयनाइजेशन एनर्जी जो है वो रेडियम की ज्यादा है. ओके, एंड दिस इज लेस फॉर द बेरियम, जबकि बेरियम की जो है वो ज्यादा होनी चाहिए थी और रेडियम की कम होनी चाहिए थी.
But here the trend is opposite. Can anyone tell me the reason why? Hanji, anyone can tell me the reason? No one? See, in case of barium and radium, जब आप barium की बात करते हो तो उसमें F block elements नहीं है. Okay? It is not having any F block element, but the radium की जब आप configurations लिखते हो तो यहाँ पर इनमें F block elements जो है वो introduce हो जाते हैं. It is having F electrons. Now you know the F electrons, they are having very very poor shielding effect. ठीक है, जो F electrons है उनका जो shielding effect है वो poor है. तो उस केस में अगर आप देखो, अगर F block elements आ गए हैं तो shielding कम हो गई है. So that means the nuclear charge it increases. तो nuclear charge बढ़ने का मतलब क्या है कि जो electrons है they are more tightly held. So अगर आपने इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालना है, न्यूक्लियर चार्ज ज्यादा है तो यू विल बी यूटिलाइजिंग मोर ऑफ द आयनाइजेशन एनर्जी. एंड पर्टिकुलरली फॉर दिस केस वी कॉल्ड दिस एज लेंथेनॉइड कंट्रैक्शंस. यहाँ पर जो एफ ब्लॉक की स्क्रीनिंग कम हो जाती है, ठीक है, ये एफ ब्लॉक जो है ये लेंथेनॉइड सीरीज में एंटर हो जाते हैं. ठीक है, हेयर इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द रेडियम इट विल बी एंटरिंग इन द लेंथेनॉइड्स. आपने पढ़ा है पीरियोडिक टेबल, लेंथेनॉइड्स एंड एक्टिनॉइड्स की सीरीज है. ठीक है, तो इट इज ड्यू टू द लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन. कंट्रैक्शन का मतलब क्या है कि यहाँ पर न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया हुआ है. ओके, तो उस न्यूक्लियस ने उसके शेल्स को, वेलेंस शेल्स के इलेक्ट्रॉन्स को बहुत टाइटली होल्ड कर लिया है. दैट्स वाई द साइज ऑफ द शेल इट कॉन्ट्रैक्ट, द साइज ऑफ द शेल इट डिक्रीजेस, एंड देयर फोर द आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ द रेडियम इज मोर एज कम्पेयर टू द आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ बेरियम. क्लियर बेटा? हाँ जी, क्लियर है. ओके, नाउ सेकंड एनोमली इन दिस केस इज, अब हम सेकंड एनोमली की बात करेंगे. एनोमली सेकंड ये है कि जो इनकी फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जीज की वैल्यूज हैं वो कम है. दे आर हैविंग लेस आयनाइजेशन एनर्जी वैल्यूज, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी वैल्यूज. The first ionization energy values of these group it is less than the second ionization energy values. तो first कम क्यों है? Already हमने बोला है कि size ज्यादा है. ठीक है, तो electron जो है वो easily बाहर आ सकता है, right? तो अब second value जो है, अब mainly यहाँ पर एक electron अगर हम बाहर निकाल देंगे तो उससे भी हमारा काम हो सकता था. ठीक है, they can also undergo the oxidation state of plus one. साइज बड़ा है, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो इजीली अंडरगो कर सकते हैं. बट हेयर फॉर देम द प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट इज नॉट स्टेबल बिकॉज आफ्टर लूजिंग द सेकेंड इलेक्ट्रॉन ऑल्सो दे विल बी एक्वायरिंग अ स्टेबल नोबल गैस कॉन्फिगरेशन. तो इसीलिए वो जो एनर्जी सेकेंड को लूज करने के लिए चाहिए वो ज्यादा चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी एक लूज हो गया है, न्यूक्लियस का चार्ज जो है वो बढ़ गया हुआ. Okay, after the removal of one electron, the charge of the nucleus it increases. So nuclear का charge बढ़ गया है, screening constant कम हो गया है, तो इसीलिए जो second ionization enthalpy की values हैं, they are more. Okay, for the group two elements. और ये दोनों electrons को lose करते हैं, because after losing of two electrons, they will be acquiring a stable noble gas configuration. Okay. Now, if we compare the ionization energies of group 1 and group 2 elements, अब हम group 1 और group 2 elements की ionization energies की values को compare करते हैं. Group 1 में से ले लेते हैं sodium और group 2 में से ले लेते हैं magnesium. Okay, so if we see तो यही वैल्यूज होंगी आपकी. हाँ जी, यही होगी. ओके, नाउ कैन यू सी फॉर देम, फॉर द मैग्नीशियम. अब मैं कंपैरिजन में अगर बात करूं, इफ आई गो इन द कंपैरिजन विद द ग्रुप वन एंड ग्रुप टू एलिमेंट्स, सो यस, फॉर द ग्रुप टू एलिमेंट्स द आयनाइजेशन एनर्जी वैल्यूज विल बी मोर, क्योंकि हमें दिख रहा है स्टेबल कॉन्फिग्रेशन है, एस में टू इलेक्ट्रॉन्स हैं पूरे के पूरे.
ठीक है, तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, उसको हिलाने के लिए, उसको तोड़ने के लिए जो आपको एनर्जी चाहिए, डैट विल बी मोर। सो इन पर्टिकुलर अगर मैं मैग्नीशियम और सोडियम की कंपैरिजन में बात करूं, तो यस मैग्नीशियम दे विल बी हैविंग मोर आयनाइजेशन एनर्जी एज कंपेयर टू दी सोडियम। ओके, वेयर सोडियम इट विल बी इजिली लूजिंग दिस वन इलेक्ट्रॉन इन ऑर्डर टू फॉर्म एन ए पॉजिटिव, एंड दिस मैग्नीशियम इट हैज टू लूज टू इलेक्ट्रॉन्स to form Mg2 positive, ठीक है। तो अगर मैं first ionization energy की बात करूं, if I am talking about the first ionization energy value, तो the first ionization energy value of magnesium will be more। तो ये question आपसे पूछ सकते हैं। That the first ionization energy values of magnesium, why it is more? Because here you have to lose the electron, you have to remove the electron from the completely filled shell, that is S. So S orbitals यहाँ पर completely filled हैं, इसीलिए उसको हिलाने के लिए आपको ज़्यादा energy चाहिए. But if I talk about the second ionization energy, now imagine a situation where this Mg has lose one electron, और अगर sodium ने भी lose कर दिया है तो इसकी configuration ये बन जाएगी। Okay? Now after the first ionization energy, the sodium will be forming Na positive and magnesium will be forming Mg positive. Okay? Now if I want to lose the second electron, अब मुझे second electron lose करवाना है, तो sodium की जो ionization energies की values होंगी, that will be more. जो सोडियम की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू होगी वो ज्यादा होगी, क्यों? क्योंकि अब हमें इलेक्ट्रॉन जो है वो कहां से रिमूव करवाना पड़ेगा, फ्रॉम द फुली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन। बट हेयर फॉर द मैग्नीशियम, यहाँ पर स्टिल एक इलेक्ट्रॉन है जिसको देने के बाद अब ये कंप्लीटली फिल्ड शेल्स जो है वो एक्वायर कर लेगी, ठीक है। सो दैट्स व्हाई द फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ मैग्नीशियम इज मोर एंड द सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी ऑफ सोडियम इज मोर। So this is all about due to the acquisition of the fully filled electronic configurations. हाँ जी बेटा, is this clear? यहां तक clear हुआ? ठीक है, कोई doubt किसी को? Right. Now coming to the next concept. नेक्स्ट कंसेप्ट इज दी हाइड्रेशन एंथैल्पी। तो हमने फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट्स में भी हाइड्रेशन एंथैल्पी का कंसेप्ट किया था, जिसमें हमने ये बताया था कि ये आयंस जो हैं वो कैसे अपने आप को वाटर में अरेंज करते हैं और हाउ दे आर एक्चुअली बाउंडेड टू दी वाटर। ओके, हाउ दीज मॉलिक्यूल्स दे आर एक्चुअली बॉन्डेड टू दी वाटर, राइट। तो उस केस में जो एनर्जी रिलीज होती है आपकी, डैट इज कॉल्ड एज हाइड्रेशन एनर्जी, हाइड्रेशन एंथैल्पी। एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू फॉर द हाइड्रेशन एंथैल्पी व्हाट इज रिक्वायर्ड, द स्मॉल साइज ऑफ कैटायन, द स्मॉल साइज ऑफ आयन। जितना आयन का साइज छोटा होगा, उतने ही वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं वो इजिली उसको सराउंड कर पाएंगे, रीजन बींग हेयर द पॉजिटिव चार्ज इज मोर। ओके, सो द स्मॉल साइज ऑफ द आयन इट इज गोइंग टू इंक्रीज द पॉजिटिव फील्ड, और जितना ज्यादा पॉजिटिव फील्ड होगा उतने ही जो आपका नेगेटिवली चार्ज वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, OH नेगेटिव आयन्स जो हैं, वो इस आयन को सराउंड कर पाएंगे, एंड मोर विल बी द हाइड्रेशन एनर्जी दैट विल बी रिलीज्ड इन दिस प्रोसेस। नाउ What do you think in comparison with the group 1 element? इनकी hydration enthalpies की value ज्यादा होगी या कम होगी? Yes, beta. What do you think in response to the group 1 element of the hydration enthalpy? जो हम पढ़ के आए हैं already, hydration enthalpies की values group 2 की ज्यादा होंगी या कम होंगी group 1 से? Anyone?
हाँ जी बेटा, सो मोर हाइड्रेशन एंथैल्पीज ऑफ ग्रुप टू, वेरी गुड. नाउ व्हाट इज द रीजन, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया है कि अगर हम एटॉमिक रेडियाई को कंपेयर करें, आयनिक रेडियाई को कंपेयर करें, तो जो ग्रुप वन वाले हैं उनका ग्रुप टू के कंपैरेटिव जो है वो ज्यादा है, दे आर हैविंग मोर रेडियाई. एंड एज वी मूव अलोंग द पीरियड, जैसे हम पीरियड के मूव अलोंग करेंगे, ठीक है, तो जो ग्रुप टू वाले हैं उनका जो रेडियाई है वो कम हो जाएगा, इट विल डिक्रीज. ओके, सो द ग्रुप टू विल बी हैविंग लेस रेडियाई एज कंपेयर टू द ग्रुप वन एलिमेंट. तो अगर रेडियाई कम हो गया है, दैट मीन्स द साइज ऑफ द आयन डिक्रीजेस, ठीक है. सो मोर विल बी द हाइड्रेशन एंथैल्पी इन द केस ऑफ द ग्रुप टू एलिमेंट, ठीक है. तो ग्रुप टू एलिमेंट्स जो है वो बहुत जल्दी हाइड्रेट हो जाते हैं पानी के साथ, एंड मोर इज द हाइड्रेशन एंथैल्पी दैट इज रिलीज इन दिस प्रोसेस. ओके, अब जो आपके ग्रुप टू के एलिमेंट्स हैं, दे जनरली एग्जिस्ट एज हाइड्रेटेड आयंस, क्योंकि वाटर के साथ ज्यादा बॉन्डिंग है, ठीक है. तो यहाँ पर ये जो है वो कैसे एग्जिस्ट करते हैं, एज हाइड्रेटेड आयन इंस्टेड ऑफ एग्जिस्टिंग एज MgCl2. ये पानी के साथ कैसे एग्जिस्ट करते हैं, MgCl2.6 वाटर की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं. ओके, इनके जो सॉल्ट्स हैं पानी में वो हाइड्रेटेड होते हैं, राइट. सिमिलरली इफ आई टॉक अबाउट द कैल्शियम सॉल्ट, तो कैल्शियम सॉल्ट भी जो है वो हाइड्रेटेड एग्जिस्ट करते हैं, 6 वाटर मॉलिक्यूल्स के साथ अटैच्ड रहते हैं, एंड दैट इज डिफरेंट फ्रॉम द ग्रुप वन एलिमेंट्स दैट ओनली एग्जिस्ट एज NaCl, KCl. हम इनको ऐसे लिखते हैं ना, बस NaCl का क्रिस्टल लैटिस स्ट्रक्चर है KCl का. ओके, तो ये जो है ग्रुप टू के एलिमेंट्स जो है वो ज्यादा हाइड्रेशन शो करते हैं, तो इसीलिए दे बाउंड विद द 6 वाटर मॉलिक्यूल्स एंड दे फॉर्म द हाइड्रस सॉल्ट और हाइड्रेटेड सॉल्ट्स. Whereas the salts of the group one elements, they are anhydrous. यहाँ पर water molecules की attachment नहीं होती है. Okay? Is this clear, बेटा? तो वहां पर आप देख सकते हो कि जो cations हैं, they are extensively hydrated. बहुत ज्यादा 6 water molecules के साथ attached हैं. तो इनका crystal lattice भी जो है वो ज्यादा packed हो जाता है. But here there is no involvement of the water, no hydration is there. So they exist as anhydrous salt in nature. Okay, coming to their electronegativity value. So again their electronegativity value जो है वो क्या होगी, कम होगी, ठीक है, because they will be electro positive in nature. Right, it will be slightly in comparative with the group one element. So electro positive hai, but ye values jo hai, they will keep on decreasing as you move from beryllium to radium. Aapko pata hai, electronegativity jo hai, wo niche jaate jaate kam ho jati hai. Okay, so as we move from beryllium to radium, niche jaate jaate electronegativity ki values jo hai, wo kam ho jati hai. That means जो फर्स्ट मेंबर है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, इसलिए इलेक्ट्रॉन नहीं लूज करेगा. सो सेम जो हम अभी लिथियम में पढ़ के आए हैं अबाउट द एनोमलस बिहेवियर ऑफ द लिथियम, बट जैसे जैसे आप नीचे जाओगे तो दीज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज दे कीप ऑन इंक्रीजिंग. ओके, सॉरी, दे विल बी लेस, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू विल बी लेस, बट दे विल बी इंक्रीजिंग अलोंग द पीरियड. ओके, तो अगेन यहाँ पर जो बेरिलियम है डेट विल एक्चुअली बिहेव एनोमलसली वेयर इट विल बी हैविंग स्मॉल साइज है, ठीक है, ज्यादा पॉजिटिव चार्ज है, तो द न्यूक्लियर चार्ज विल नॉट अलो द इलेक्ट्रॉन और विल नॉट अलो डेट टू लूज इट्स इलेक्ट्रॉन, रादर इट विल बी इन द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज इट विल बी अट्रैक्टिंग द शेयर्ड पेयर टुवर्ड्स इटसेल्फ. ओके, तो आयनिक की बजाय फिर ये कौन सा बॉन्ड जो है वो फॉर्म करेगा, कोवेलेंट बॉन्ड. अगेन पोलराइजेशन पावर जो है वो बढ़ जाएगी इसकी, ठीक है, जैसे हम सारा लिथियम में पढ़ के आए हैं. तो लिथियम भी जो है वो कौन सा बॉन्ड फॉर्म करते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड,
ठीक है. सो इन द सेम वे द बेरिलियम इट विल ऑल्सो बी फॉर्मिंग द कोवेलेंट बॉन्ड हियर इन दिस केस, राइट.